अगर आपके घर के नीचे एक ऐसा तहखाना हो जिसे सालों पहले हमेशा के लिए बंद कर दिया गया हो, फिर भी हर रात वहाँ से कोई आपका नाम लेकर पुकारे, तो क्या आप उस तहखाने का दरवाज़ा खोलेंगे? क्योंकि कहते हैं कुछ दरवाजे अगर एक बार खुल जाएं, तो फिर उन्हें बंद करना नामुमकिन हो जाता है। उत्तर प्रदेश के एक छोटे से कस्बे में एक 100 साल पुराना घर था। वो घर सालों से बंद पड़ा था। लोग कहते थे उस घर के नीचे एक पुराना तहखाना है और उस तहखाने में किसी की आत्मा कैद है। इसी कस्बे में रहने वाला राहुल हाल ही में शहर से वापस लौटा था। उसे भूत प्रेत जैसी बातों पर बिल्कुल विश्वास नहीं था। एक दिन उसने वही पुराना घर खरीद लिया। गांव वालों ने उसे चेतावनी दी, उस घर के तहखाने के पास मत जाना। राहुल हंसते हुए बोला, क्यों? गांव वालों ने धीरे से कहा, क्योंकि वहां से हर रात किसी के पुकारने की आवाज आती है। राहुल मुस्कुराया, आवाजें नहीं, ये सब लोगों का वहम है। पहली रात राहुल नए घर में सो रहा था। अचानक आधी रात को उसे लगा जैसे कहीं दूर से कोई धीरे धीरे उसका नाम पुकार रहा है, राहुल। वो चौंक कर उठ बैठा। पूरा घर बिल्कुल शांत था। फिर वही आवाज आई, राहुल। इस बार आवाज नीचे से आ रही थी, जैसे घर के तहखाने से। राहुल धीरे धीरे सीढ़ियों से नीचे उतरने लगा। नीचे एक पुराना लोहे का दरवाज़ा था जिस पर मोटी जंजीर लगी थी। दरवाजे के पीछे से फिर वही आवाज़ आई, राहुल, मुझे बाहर निकालो। राहुल का दिल तेज धड़कने लगा, लेकिन उसने खुद को समझाया, ये ज़रूर हवा या किसी जानवर की आवाज़ होगी, और वो वापस अपने कमरे में चला गया। लेकिन अगली रात फिर वही हुआ, और इस बार आवाज पहले से ज्यादा करीब थी, राहुल, दरवाजा खोलो। तीसरी रात तहखाने का दरवाजा अपने आप धीरे धीरे हिलने लगा। जंजीर खड़कने लगी जैसे अंदर से कोई जोर लगा रहा हो। राहुल डर गया। अगली सुबह उसने पड़ोस के बूढ़े हरिराम काका से पूछा। हरिराम काका ने गहरी सांस ली और बोले, आज से करीब 80 साल पहले उस घर में एक औरत रहती थी। उसका नाम सरिता था। उसके पति को शक था कि सरिता पर किसी बुरी आत्मा का साया है। डर और अंधविश्वास में उसने सरिता को उसी तहखाने में जिंदा बंद कर दिया। राहुल के रोंगटे खड़े हो गए। हरिराम काका ने धीरे से कहा, और तब से वो आत्मा हर रात किसी को बुलाती है ताकि कोई उसे बाहर निकाल सके। उस रात राहुल ने तय किया कि वो इस रहस्य का अंत करेगा। ठीक रात के 12 बजे वो टॉर्च लेकर तहखाने के दरवाजे के सामने खड़ा था। अंदर से फिर आवाज आई, राहुल, मैं बहुत सालों से इंतजार कर रही हूं। जंजीर फिर से हिलने लगी। राहुल ने कांपते हाथों से जंजीर खोली, और जैसे ही उसने दरवाजा खोला, अंदर से ठंडी हवा का तेज झोंका बाहर आया। तहखाना बिल्कुल अंधेरा था। राहुल धीरे धीरे अंदर गया। दीवारों पर पुराने नाखूनों के निशान बने थे, जैसे किसी ने बाहर निकलने की बहुत कोशिश की हो। तभी अचानक उसके पीछे से दरवाजा धड़ाम से बंद हो गया। राहुल घबरा कर पलटा। तभी अंधेरे में एक सफेद साया उभरा। उसकी आंखें खाली थीं और चेहरे पर दर्द भरी मुस्कान थी। वो धीमे से बोली, धन्यवाद, तुमने मुझे आजाद कर दिया। अगली सुबह पड़ोसियों ने देखा, घर का तहखाना खुला हुआ था, लेकिन राहुल कहीं दिखाई नहीं दे रहा था। लोग नीचे उतरे तो वहां सिर्फ दीवार पर खरोंच से लिखा हुआ एक वाक्य था, अब मैं आजाद हूं और कोई मेरी जगह तहखाने में बंद है। उस दिन के बाद से
हर रात उसी घर के तहखाने से एक नई आवाज आती है, मुझे बाहर निकालो। और कहते हैं जो भी उस आवाज को सुनकर तहखाने का दरवाजा खोलता है वो फिर कभी वापस नहीं आता।